रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूं वलीद रज़ा और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अलिफ़ किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलिफ किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही मजेदार से डोनट्स लेकिन हम ये लिक्विड डो के साथ डोनट्स बनाएंगे क्योंकि अमूमन लोगों की कंप्लेन होती हैं कि हमारे डोनट्स अच्छे से राइज नहीं होंगे या डोनट्स बनाने के लिए बहुत सारा वक्त चाहिए होता है तो आज हम बहुत झटपट ये डोनट्स बनाएंगे इसके लिए हमें ना तो डो को बिल्कुल भी राइज करने की जरूरत है जस्ट हम इसका बैटर बनाएंगे और फौरन से डोनट्स बनाना शुरू कर देंगे आइए चलते हैं और बिना कोई देर किए बनाना शुरू करते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे लिक्विड डोनर्स बनाने के लिए सबसे पहले हमने डोनर्स का बैटर रेडी कर लेना है और इसके लिए हम सबसे पहले ईस्ट या खमीर को एक्टिवेट करेंगे इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में ले लिया है 400 सौ दूध और इस दूध को मैंने बिल्कुल हल्का सा गर्म कर लिया था ओवन में दूध बहुत ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए अगर दूध बहुत ज्यादा गर्म हुआ तो आपकी जो ईस्ट है या खमीर है वो एक्टिवेट नहीं होगा वो वहीं पे खत्म हो जाएगा और यहाँ पे हमने इस दूध में शामिल कर देने हैं एक चाय का चम्मच ईस्ट किसी भी अच्छे ब्रांड का ईस्ट ले लीजिएगा और इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है और मिक्स करके हमने इसको तीन से चार मिनट के लिए साइड पे रख देना है ताकि ये एक्टिवेट हो जाए तो जब तक ईस्ट एक्टिवेट हो रही है हम एक बड़ा बाउल लेंगे और बाउल में शामिल कर देंगे दो अदद अंडे और 100 ग्राम हम इसमें चीनी शामिल करेंगे एक चौथाई चाय का चम्मच नमक शामिल करेंगे तो यहाँ पे अभी हमने अंडों और चीनी को अच्छी तरह से विस्क की मदद मतलब से मिक्स कर लेना है एक मिनट के लिए ताकि इसमें जो तो चीनी है वो अंडों में अच्छे से हल हो जाए और 300 ग्राम अब हम इसमें मैदा शामिल करेंगे तो मैदे को हमेशा छान के इस्तेमाल कीजिएगा मैंने यहाँ पे मैदे को एक स्ट्रेनर में डाल लिया है और अभी हम इसको अंडों में छान लेंगे और 30 ग्राम हम इसमें मिल्क पाउडर यानी कि खुश्क दूध शामिल करेंगे तो टी वाइटनर नहीं लीजिएगा कोई सा भी अच्छा ब्रांड फुल क्रीम मिल्क पाउडर का वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं और अभी हम इसमें दूध शामिल कर देंगे जिसमें हमने ईस्ट को डिजोल्व करके हल करके रखा था और यहाँ पे दूध शामिल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये यह देखे यहाँ पे हमारा जो बैटर है डोनट्स के लिए वो बन बिल्कुल रेडी है और इसकी यही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए अगर आपको लगे कि आपका बैटर थोड़ा सा थिक है गाढ़ा है तो आप इसमें एक से दो खाने के चम्मच के जितना दूध शामिल कर सकते हैं और अगर आपको लगे कि आपका बैटर जो है वो पतला है रनी है तो आप इसमें एक से दो खाने के चम्मच के जितना मैदा भी शामिल कर सकते हैं तो यहाँ पे बैटर को करते हैं साइड पे और अभी हम डोनर्स को फ्राई करना शुरू करते हैं तो डोनर्स को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में ऑयल गर्म कर लिया है अगेन वही बात जो मैं हर वीडियो में हर रेसिपी में बताता हूँ कि ऑयल को आपने बहुत ज्यादा गर्म नहीं करना और ना ही ऑयल बहुत ज्यादा ठंडा होना चाहिए तो ये देखिए यहाँ पे हमने इस तरह का एक डोनट मोल्ड लेना है इजीली ये मिल जाते हैं ऑनलाइन और मैंने ये ऑनलाइन मंगवा के तो इसके पीछे हैंडल खुद मैंने लगवाया था और अभी हमने इसको ऑयल में हल्का सा डिप कर लेना है ताकि अंदर से ये ग्रीस हो जाए और अभी हम इसमें लिक्विड डोनट्स का जो बैटर तैयार किया था वो डालेंगे और बैटर डाल के हमने इसको आधे मिनट के लिए ऑयल के ऊपर ही रखना है ताकि ये नीचे से थोड़ा सा कुक हो जाए फ्राई हो जाए और इसके बाद हमने 30 सेकंड्स के बाद हमने इसको डिप कर देना है ऑयल में और कुछ सेकंड्स के बाद आप लोग देखेंगे कि डोनट जो है वो फूलना शुरू हो चुका है और कुछ ही सेकंड्स के बाद ये ऑटोमेटिकली खुद ही मोल्ड को छोड़ देगा तो यहाँ पे हमने दोनों साइड से अच्छी तरह से मीडियम लो फ्लेम पे इस डोनट को फ्राई कर लेना है तो यहाँ पे ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह, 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 हमारा एक डोनट फ्राई हो चुका है इसी तरह सेम हमने पैन को या डोनट मोल्ड को पहले ऑयल में हल्का सा डिप करके ग्रीस कर लेना है और इसके बाद हम इसमें डोनट का जो बैटर है वो डालेंगे और बैटर डाल के हमने आधे मिनट के लिए इसको पहले ऑयल के ऊपर ही रखने हैं और फिर आधे मिनट के बाद हमने इसको ऑयल में टिप कर देना है और इस तरह हमने डोनट्स को फ्राई करते जाना है तो ये डोनट्स बनाने का बहुत ही आसान और झटपट क्विक तरीका है इसमें आप बहुत जल्दी जो है वो डोनट्स को फ्राई कर सकते हैं बना सकते हैं तो ये देखिए यहाँ पे कितने मज़े मज़े के फूले फूले से हमारे डोनट्स बन रहे हैं तो जब तक डोनट्स बन रहे हैं मैं आपको बताए देता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल अलिफ किचन सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली डोनट्स भी फ्राई करते रहिए और साथ मेरे यूट्यूब चैनल अलिफ किचन को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी जितनी भी नई आने वाली वीडियोस हैं वो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स तक सबसे पहले पहुंच सकें जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स जो देखिए यहाँ पे हमारे लिक्विड डोनट्स बन के बिल्कुल रेडी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह देखिए देखे बाहर से क्रिस्पी से हैं और अंदर से बिल्कुल ये सॉफ़्ट हैं तो मैं इनको किसी भी किस्म की गार्निश नहीं करूँगा चॉकलेट वाली क्योंकि हमारे घर में चॉकलेट को इतना पसंद नहीं किया जाता तो मैं इनको ऐसे ही सर्व करूँगा आप चॉकलेट के साथ इनको गार्निश कर सकते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी आज की ये बहुत झटपट बन जाने वाली लिक्विड डोनट्स की रेसिपी यकीन पसंद आई होगी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा और मेरी इस रेसिपी को इस वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रजा को इजाजत दीजिए हाफिज़